अभी तक आप देख रहे थे टिकटॉक माइक के साउंड और अभी भी आप सुन रहे हैं टिकटॉक माइक के साउंड। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बोया M1 माइक। मैंने मैंने मंगाया है दराजपुर से बोया M1 माइक। आज इसे अनबॉक्सिंग करके देखेंगे इसमें और पता करेंगे ये ओरिजिनल है कि फेक है। चलो मैं जल्दी जल्दी इसे अनबॉक्सिंग कर दे रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं ये बहुत सही तरीके से पैकिंग किया गया है कि ये कोई ये डैमेज ना होके, इसलिए मैं अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। ओरिजिनल में भी यहाँ पर आर का लोगो नहीं होता है, इसमें भी नहीं है। जो यहाँ पर स्मॉल में दिया होता है इसमें है। चलिए यहाँ तक तो ओरिजिनल देख रहा है। चलिए मैं इसे अनबॉक्सिंग करके देखता हूँ ओरिजिनल भीतर है कि नहीं। इसमें एक माइक है, माइक के साथ साथ एक पैकेट दिया है, इसे मैं रख देता हूँ। उसके बाद ये क्या है इसे बाद में देखेंगे। एक लोगो दिया है बोया का, और इसमें अब कुछ नहीं है, खाली है। इसमें भी कुछ नहीं है। तो ये था हमारा बोया M1 माइक। ये हो गया बोया M1 माइक। ये एक पिन जो DSLR और कंप्यूटर में लगता है। ये है नॉइज रिडक्शन। उसके बाद आ जाता है एक पाउच। हो गया, इतने हैं। तो चलिए मैं इसका साउंड चेक करके बताता हूँ सही है क्या नहीं। फर्स्ट वाला साउंड था टिकटॉक माइक का। अभी आप सुन रहे हैं बोया M1 माइक। आप डिसाइड कर सकते हैं कि इस दोनों में से अच्छा क्वालिटी किस माइक का आ रहा है। अगर आपको जिस माइक का साउंड अच्छा लग रहा होगा उसे आप कमेंट में बतलाएं। तो चलिए ये था बोया M1 अनबॉक्सिंग। अगर वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।